की मांसपेशियां तीव्र गति से सिकुड़ेंगी। यदि धूल का एक कण तैरकर आपकी नाक में चला जाता है तो आपका मस्तिष्क आपके फेफड़ों को हवा खींचने के लिए कहेगा। तब आपकी छाती की मांसपेशियां तीव्र गति से सिकुड़ेंगी। यह हवा और धूल के कण को आपकी नाक और मुंह से बाहर निकलने के लिए मजबूर करता है। लार और बलगम भी छोटी बूंदों के रूप में बाहर निकलेंगे जो 27 फीट तक की दूरी तक पहुंच सकते हैं।